दोस्तों ये कुतिया सड़क पर रो रही होती है क्योंकि इसके बच्चे को एक्सीडेंट के कारण चोट लग जाती है और इसका बच्चा बुरी तरह घायल हो जाता है। दोस्तों थोड़ी देर बाद एनिमल रेस्क्यू वाले कुछ भले लोग उसे देख लेते हैं और वह भले लोग उसे मदद के लिए उठाने लगते हैं तो उसके बच्चे को दर्द की वजह से चिल्लाते थे उसकी माँ भी रोने लगती है। दोस्तों फिर एनिमल रेस्क्यू वाले भले लोग उस बच्चे का इलाज कराते हैं और बहुत ज़्यादा चोट लगने की वजह से उसकी पट्टी भी बांध देते हैं और दोस्तों उसका पूरा ध्यान रखने के साथ साथ उसे प्यार से खाना भी खिलाते हैं। फिर थोड़े दिन बाद आप उस पपी को खुद ही देख लो और आखिर में उसे अपने माँ के पास छोड़ देते हैं और उसकी माँ अपने बच्चों को देखकर बहुत खुश होती है। दोस्तों ऐसे लोगों के लिए एक लाइक तो बनता है।